गुवाहाटी में थोड़ी बहुत बारिश में ही हो जाती है बहुत बड़ा बड़ा बांध। वैसे कल गुवाहाटी डूब चुकी थी। वैसे हमारे वहाँ पर तो 2-3 दिन बारिश हो जाए पर बाढ़ का कोई नामो निशान नहीं होता है। मेरी दीदी ने जीजू के हाथ में भेज दिए थे पीठा और मैं सुबह सुबह पिक करके लेके आई। मैं दीदी के फ्रेंड प्रिया दीदी के रूम में स्टे कर रही थी और 2-3 दिन में ही अपने पीजी में भी शिफ्ट होने वाली हूँ। वैसे मुझे कुछ सामान चाहिए था। प्रिया दीदी ने मुझे विशाल लेके गया और विशाल में अपनी सारी चीज़ों को खरीदने के बाद जब हम लौटे हमें मिल गई थी ऐसी बारिश। और बारिश में तो बहुत अच्छा ही लगा बट इसी बारिश ने पूरे गुवाहाटी को डुबा दिया। हम लकी थे कि हम जल्दी आ गए बट लोग 11 बजे तक